फ्रेंड्स, अगर आप लोगों का बजट भी अंडर 45,000 है और आप 45,000 में एक बेस्ट वैल्यू फॉर मनी पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो दिलीप सर हम इसमें क्या क्या और कौन कौन से कंपोनेंट यूज कर सकते हैं? सर इसके अंदर हम Ryzen 5 8600G प्रोसेसर है 6 कोर 12 थेफ्ट के साथ। मदरबोर्ड जो हमने यूज किया है MSI B650 गेमिंग वाईफाई। कोर्सियर की रैम है 16GB 5200 मेगाहर्ट्ज रैम DDR5 के साथ। स्टोरेज जो हमारा है कोर्सियल का आपका 1TB SSD है Gen 4। पावर सप्लाई एंड ट्रांसपोर्ट की है RX 550 ब्रॉन्ज। कैबिनेट जो अपने हैं एंड ट्रांसपोर्ट की 220 आपका 4 फैन RGB कैप फैन के साथ है। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी अपने लिए ऐसे ही कमाल का वैल्यू फॉर मनी गेमिंग पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो आप लोग अल्फा कंप्यूटर सबको कांटेक्ट कर सकते हो। आपको हमारी कांटेक्ट इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।